स्टूडेंट्स, अब हमें देखना है दैट इज 13.4 में कह रहा है वी हियर अ साउंड थ्रू अ ईयर्स। तो हम जो साउंड जो सुन रहे हैं वो कैसे सुन रहे हैं? थ्रू ईयर्स हम सुन रहे हैं। हमने अपने लास्ट वीडियो में क्या देखा है कि जो साउंड है वो कैसे ट्रैवल कर रहा है और कहाँ कहाँ ट्रैवल कर रहा है। इट मीन्स साउंड को क्या चाहिए? मीडियम चाहिए ट्रैवल करने के लिए, दैट इज सॉलिड, लिक्विड एंड गैस में हमने डिफरेंट एक्टिविटीज से देख लिया है। अब हमें देखना है जो साउंड हम सुन रहे हैं अपने कानों से और कैसे सुन रहे हो। द शेप ऑफ द आउटर पार्ट ऑफ द ईयर इज लाइक अ फनल। जो ह्यूमन ईयर है उसका शेप कैसा है? आउटर पार्ट, इट्स लाइक अ फनल। When sound enter it travel down a canal and end of which there is a thin stretch membrane। और वो कहाँ तक जाता है? जो साउंड हमारे कानों में पड़ रहा है, पहली बात तो कह रहा है जो आउटर लेयर है वो कैसा है? आउटर पार्ट फनल की तरह है। और जैसे साउंड हमारे कानों में आती है ये क्या होता है? एक कैनाल के थ्रू हमारे कान के अंदर जा रहा है, डैट इज कहाँ जा रहा है? अ थिन स्ट्रेच मेम्ब्रेन के पास जा रहा है, जिसको हम बोलते हैं ईयर ड्रम के पास साउंड पहुँच रहा है। इट परफॉर्म्स एन इम्पॉर्टेंट फंक्शन। जो ये जो फंक्शन है ईयर ड्रम का, ये क्या हो गया? काफ़ी एक इम्पॉर्टेंट फंक्शन है। ये क्या कर रहा है? टू अंडरस्टैंड व्हाट द ईयर ड्रम डज। ईयर ड्रम का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फंक्शन है, लेकिन ये कर क्या रहा है? तो कह रहा है लेट अस बिल्ड एन टीन कैन मॉडल ऑफ द ईयर ड्रम। अब उसको समझने के लिए एक टीन कैन, एक मॉडल बनाते सो डैट हम ईयर ड्रम और हम उसके फंक्शन को समझ सके। एक्टिविटी 13.10, टेक अ प्लास्टिक और अ टीन कैन आप ले लीजिए, कट इट्स एंड, उसके एंड्स को क्या करना है बच्चों? कट कर लेना है। स्ट्रेच अ पीस ऑफ अ रबर बलून अक्रॉस वन एंड ऑफ द कैन एंड फास्टन इट विथ अ रबर बैंड। तो आपको क्या करना है? एक एंड को स्ट्रेच करना है और क्या करना है? रबर बैंड से बांध देना है। पुट 4 और 5 ग्रेन्स ऑफ ड्राई सीडल्स ऑन अ स्ट्रेच रबर। और स्ट्रेच रबर के अंदर आपको क्या रखना है? कुछ 4-5 ग्रेन्स रख देने, जो कैसे होने चाहिए? ड्राई होने चाहिए। कहाँ पे? स्ट्रेच रबर पे आप रख दे। नाउ आस्क योर फ्रेंड टू स्पीक हरे, या फिर हरे हरे दोबारा बोलने के लिए बोल रहा है फ्रॉम द ओपन एंड, और ओपन एंड से अपने फ्रेंड को बोल रहा है बोलने के लिए, हरी बोलने के लिए। दैट इज फिगर 13.15, अंडरस्टैंडिंग द एक्शन ऑफ द ईयर ड्रम। यहाँ हो रहा है ऑब्जर्व व्हाट हैपन टू द ग्रेन। जब आप बोल रहे हो तो क्या हो रहा है ग्रेन्स में? वाई डू ग्रेन्स जम्प्स अप एंड डाउन। जो ग्रेन्स है वो अप एंड डाउन क्यों मूव कर रहे हैं? द ईयर ड्रम इज लाइक अ स्ट्रेच रबर शीट। तो ईयर ड्रम्स भी क्या है? एक स्ट्रेच रबर शीट है। तो ये जो एक्टिविटी की गई सो डैट ईयर ड्रम को आप समझ सको। कह रहा है साउंड वाइब्रेट मेक्स द ईयर ड्रम वाइब्रेट। जब साउंड क्या हो रहा है? जो वाइब्रेट्स हो रहे हैं उससे कारण क्या हो रहा है? जो ईयर ड्रम है वो वाइब्रेट हो रहा है, दैट इज फिगर 13.16। दिस वन, ये ह्यूमन ईयर का आपको फिगर दे रखा है। द ईयर ड्रम सेंड्स वाइब्रेशन टू द इनर ईयर। ईयर ड्रम क्या कहता है? वाइब्रेशन को वो पास ऑन कर रहा है कहाँ पे? इनर ईयर पे। फ्रॉम देयर अ सिग्नल गोज टू अ ब्रेन। और वहाँ से सिग्नल कहाँ जा रहा है? ब्रेन के पास जा रहा है। और कह रहा है हाउ इज वी हियर, और ऐसे हम सुनते हैं। इट मीन्स, मैं आपको एक बार शॉर्ट में बता देती हूँ, जो कान है हमारा आउटर पार्ट क्या हो गया? पिना बोलते हैं, या फिर आप आउटर ईयर बोल सकते हो। ये फनल जैसा है, ठीक है। और यहाँ से साउंड कैसे आ रहा है? ये कैनाल है और इसके यहाँ पे एक यहाँ पे मेम्ब्रेन है, डैट इज टिम्पैनिक मेम्ब्रेन होता है। ये क्या कर रहा है? यहाँ से साउंड को आगे पास ऑन कर रहा है। ओके बच्चों, और ये बोल रहा है कि आवाज़ आपको कैसे सुनाई आएगी? तो यहाँ पे कैसे है? ईयर ड्रम एक स्ट्रेच रबर शीट की तरह है, जैसे हमने एक्टिविटी में देखा था। और साउंड क्या कर रहा है? जो वाइब्रेट हो रहा है उसके कारण ईयर ड्रम क्या हो रहा है? वाइब्रेट हो रहा है। ध्यान से देखिए फिगर 13.16। और फिर ये ईयर ड्रम ये क्या सेंड कर रहा है? वाइब्रेशन कहाँ पे? इनर ईयर के पास ट्रैवल करा रहा है ये साउंड को। फ्रॉम देयर सिग्नल गोज टू ब्रेन, और वहाँ से सिग्नल कहाँ जा रहा है? ब्रेन के पास जा रहा है, और उसके बाद हम सुन पा रहे हैं। तो बच्चों ये मैंने शॉर्ट में आपको बता दिया है, दोबारा इसलिए बताया सो डैट आप इसको ईजिली समझ पाओ। ये फिगर देखिए, ये इनर ईयर है, ये ईयर ड्रम है। दिस शोज ह्यूमन ईयर। एग्जाम में आता है कभी कभी बनाने के लिए डायग्राम, तो आपको पता होना चाहिए कैसा है। पहली कह रही है वी मस्ट नेवर पुट अ शार्प पॉइंटेड और अ हार्ड थिंग्स इनटू आवर ईयर। हमें अपने कान में कभी भी शार्प या फिर पॉइंटेड या हार्ड थिंग्स अपने कान में नहीं डालना चाहिए। इट कैन डैमेज द ईयर ड्रम। ये क्या कर सकता है? ईयर ड्रम को डैमेज कर सकता है।
द डैमेज ईयर ड्रम्स कैन इम्पेयर हियरिंग, और अगर ईयर ड्रम डैमेज हो गया तो आपको सुनने में प्रॉब्लम आ सकती है। नेक्स्ट इज 13.5 दैट इज एम्पलीट्यूड, टाइम पीरियड, फ्रीक्वेंसी ऑफ द वाइब्रेशन। अब ये सारे जो वर्ड्स है, एम्पलीट्यूड क्या है, टाइम पीरियड क्या है, फ्रीक्वेंसी क्या है, वाइब्रेशन क्या है, ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बच्चे क्या होते हैं इसमें काफ़ी बार कंफ्यूज होते हैं। वी हैव लर्न दैट द टू एंड फ्रो मोशन ऑफ एन ऑब्जेक्ट इज नोन एज वाइब्रेशन। हमने पढ़ा है कि वाइब्रेशन क्या होता है, दैट इज टू एंड फ्रो मोशन ऑफ एन ऑब्जेक्ट इज नोन एज वाइब्रेशन। ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आपको डेफिनेशन पूछ सकते हैं, तो हमने बच्चों वाइब्रेशन की डेफिनेशन देख ली यहाँ पे। दिस मोशन इज कॉल्ड अ ऑसिलेटरी मोशन, और इस मोशन को हम क्या बोल रहे हैं, ऑसिलेटरी मोशन कह रहे हैं, पर हम ऐसा क्यों बोल रहे हैं। यू हैव ऑलरेडी लर्न इन अर्लियर क्लासेस अबाउट द ऑसिलेटरी मोशन एंड इट्स टाइम पीरियड। हमने ऑसिलेटरी मोशन टाइम पीरियड के बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं, लेकिन मैं आपको दोबारा बताऊंगी अभी क्या होता है ये सारी चीज़ें। द नंबर ऑफ ऑसिलेशन पर सेकेंड इज कॉल्ड द फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन। इट मीन्स क्या हो गया, नंबर ऑफ ऑसिलेशन पर सेकेंड जो ऑसिलेशन होता है उसको हम क्या बोल रहे हैं, फ्रीक्वेंसी कहते हैं। अब मैं आपको फिगर के थ्रू समझा देती हूँ। ये देखिए, ये है एम्पलीट्यूड ऑफ सॉफ्ट एंड लाउड साउंड्स। तो अगर आप बात करेंगे सॉफ्ट साउंड की, तो वेव्स जो ऐसे बन रहे हैं, और ये जो डिस्टेंस है दिस वन इज़ द एम्पलीट्यूड। पर जो लाउडर साउंड है इसमें आप देख रहे हैं ये जो एम्पलीट्यूड है ये क्या है, हो गया ज़्यादा है। एम्पलीट्यूड मीन्स हाइट हो गई। दिस वन इज़ मोर। किस में, इन लाउडर साउंड में क्या है, ये ज़्यादा है, और सॉफ्टर साउंड में क्या है, एम्पलीट्यूड कम है। तो आपको समझ में आ गया एम्पलीट्यूड क्या है। और अगर आपसे पूछता है कि एम्पलीट्यूड ऑफ सॉफ्ट या फिर लाउड साउंड्स में कैसे होते हैं, तो आप ये फिगर के थ्रू समझा सकते हैं। ये क्या शो कर रहा है, ये आपको शो कर रहा है वेव डिस्ट्रीब्यूशन, एंड दिस वन इज़ द टाइम। ये देखिए, अगर आप ये जो लाइन दे रखा है, जो टाइम की जो लाइन है, अगर आप इसको रिमूव करते हैं, सो दिस वन इज़ द एम्पलीट्यूड एंड दिस वन इज़ द फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी मीन्स कितनी बार ये ऊपर नीचे जा रहा है, ये वेव फॉर्म कर रहा है, दिस वन इज़ द फ्रीक्वेंसी। और एम्पलीट्यूड क्या हो गया, मैक्सिमम, जो ये हाइट है। फाइन, समझ में आते चल रहा है आपको सारी चीज़ें। ये देखिए, अब आपको बोल रहा है जो लो फ्रीक्वेंसी है, ये देख रहे हो, लो फ्रीक्वेंसी मीन्स नंबर ऑफ वेव्स कितने हो गए, कम है। लो फ्रीक्वेंसी में क्या हो गया, ये जो वेव्स है ये काफ़ी दूर दूर है। इट मीन्स जो वेवलेंथ है ये क्या हो गया, लॉन्ग हो गया। अगर आप देखोगे हाई फ्रीक्वेंसी में क्या होता है, इट मीन्स ये जो अप्स एंड डाउन्स वेव्स है ये ज़्यादा है। जब ज़्यादा होगा तो दो वेव्स के बीच में क्या हो गया, यहाँ पे गैप रिड्यूस हो गया, इट मीन शॉर्ट वेवलेंथ है। तो बच्चों वेवलेंथ भी समझ में आ गया, लो फ्रीक्वेंसी, हाई फ्रीक्वेंसी, और हमने क्या देख लिया, एम्पलीट्यूड देख लिया। सो ये सारी चीज़ें आपको क्लियर है विथ फिगर। अब हम आगे पढ़ेंगे तो आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। सो हम दोबारा इसी पेज पे आ गए। अब समझ में आ गया, द नंबर ऑफ ऑसिलेशन पर सेकेंड इज कॉल्ड द फ्रीक्वेंसी। हमने देख लिया ऑफ द ऑसिलेशन। नेक्स्ट कह रहा है फ्रीक्वेंसी इज एक्सप्रेस्ड इन द हर्ट्स। तो फ्रीक्वेंसी को कैसे एक्सप्रेस कर रहे हो आप, हर्ट्स में एक्सप्रेस करते हैं। इट इज सिंबल ऑफ HZ, दैट इज हर्ट्स है। और फ्रीक्वेंसी ऑफ 1 हर्ट्स इज 1 ऑसिलेशन पर सेकेंड। तो फ्रीक्वेंसी ऑफ 1 हर्ट्स क्या हो गया बच्चों, 1 ऑसिलेशन पर सेकेंड। इफ़ द ऑब्जेक्ट ऑसिलेट 20 टाइम्स इन 1 सेकेंड, तो उसकी फ्रीक्वेंसी क्या होगी। तो आप जैसे देखिए, कह रहा है यू कैन रिकॉग्नाइज अ मैनी फेमिलियर साउंड विदाउट सीइंग द ऑब्जेक्ट प्रोड्यूसिंग देम। हमें क्या होता है कि बहुत सारे साउंड सुनाई आते हैं जब आप उसको इवन प्रोड्यूस नहीं कर रहे हो, पर तो भी, पर ये पॉसिबल कैसे है, दीज साउंड्स मस्ट बी डिफरेंट टू इनेबल यू टू रिकॉग्नाइज देम। हैव यू एवर थॉट व्हाट फैक्टर्स मेक देम डिफरेंट। तो आप बता सकते हो जो डिफरेंट साउंड्स है वो क्यों आ रहे हैं, आप कैसे फाइंड आउट कर रहे हो जो डिफरेंट जो साउंड्स है आपके सराउंडिंग में, कैसे आप उसको पता लगा रहे हो। तो कह रहा है एम्पलीट्यूड एंड फ्रीक्वेंसी आर द 2 इम्पॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ ऑफ एनी साउंड। अगर कोई साउंड है तो उसकी 2 इम्पॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ क्या हो गई, एम्पलीट्यूड हो गए और फ्रीक्वेंसी हो गई। ये दोनों क्या हो गए, एक इम्पॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ है कोई एनी साउंड का। अगर आपसे पूछता है कि साउंड की प्रॉपर्टीज़ क्या हो गई, सो व्हाट यू आर गोइंग टू से एम्पलीट्यूड एंड फ्रीक्वेंसी। और जो मैंने अभी आपको लास्ट स्लाइड में दिखाया 2-3 स्लाइड, आप उसे विथ फिगर भी एक्सप्लेन कर सकते हैं फॉर बेटर मार्क्स। और क्या कह रहा है
कैन वी डिफ्रेंशिएट अ साउंड ऑन द बेसिस ऑफ द एम्पलीट्यूड एंड फ्रीक्वेंसी? क्या आप साउंड को डिफ्रेंशिएट कर सकते हो ऑन द बेसिस ऑफ एम्पलीट्यूड एंड फ्रीक्वेंसी, जैसे मैंने अभी आपको लास्ट स्लाइड में दिखाया था, दैट इज सॉफ्ट साउंड एंड काफ़ी ज़्यादा लाउडर साउंड में क्या होता है? वेवलेंथ में आपने देखा डिफरेंस आ रहा है। नेक्स्ट इज लाउडनेस एंड पिच, जो चीज़ मैंने अभी आपको बता दी है, अब हम उसी के बारे में पढ़ेंगे। एक्टिविटी 13.11, टेक अ मेटेलिक टम्बलर इन एंड अ टेबल स्पून, स्ट्राइक द टेबल स्पून जेंटली विथ अ ब्रिम ऑफ अ टम्बलर। आपको एक टम्बलर लेना है और आपको क्या ले लेना है, एक टेबल स्पून, एक चम्मच ले लीजिए और क्या करना है, स्ट्राइक करना है टेबल स्पून को, कहाँ पे, टम्बलर पे, हल्का सा। फिर क्या होगा, हियर द साउंड प्रोड्यूस, उसके बाद जो साउंड प्रोड्यूस हो रहा है उसको ज़रा सुनिए। नाउ बैंग द स्पून ऑन द टम्बलर, हियर द साउंड प्रोड्यूस अगेन, और अब दोबारा करने के लिए बोल रहा है, उस साउंड को कहाँ पे हिट करना है, टम्बलर पे, और दोबारा से साउंड को सुनिए। इज़ द साउंड लाउडर एंड द टम्बलर इज स्टक हार्ड, क्या अब जो साउंड है ये लाउडर है एज़ कम्पेयर टू अर्लियर? तो पहला कंडीशन तो ये बोल रहा है। नेक्स्ट कह रहा है, नाउ सस्पेंड अ स्मॉल थर्मोकॉल, जो कि टच कर रहा है कहाँ पे, रिम ऑफ द टम्बलर पे टच कर रहा है। फिगर कहाँ दिखा रखा है, 13.17, फिगर दिखा देती हूँ। ये देखिए, एक छोटा सा थर्मोकॉल को लेना है और आपको टच कहाँ करना है, रिम ऑफ टम्बलर पे। नेक्स्ट इज वाइब्रेट द टम्बलर बाय स्ट्राइकिंग इट, और टम्बलर को क्या करना है, वाइब्रेट करना है, कैसे, जब आप उसको स्ट्राइक करोगे। सी हाउ फार द बॉल इज डिस्प्लेस, आपको देखना है कि बॉल कितना डिस्प्लेस हो रहा है। द डिस्प्लेसमेंट ऑफ द बॉल इज मेजर ऑफ द एम्पलीट्यूड ऑफ द वाइब्रेशन ऑफ द टम्बलर। तो ये जो डिस्प्लेसमेंट बच्चों, ये क्या शो कर रहा है, इट मेजर्स द एम्पलीट्यूड को, वो मेजर कर रहा है वाइब्रेशन ऑफ द टम्बलर को। नाउ स्ट्राइक द टम्बलर जेंटली एंड देन अ लिटिल हार्डर, आपको टम्बलर को जेंटली थोड़ा सा स्ट्राइक करना है, उसके बाद थोड़ा उससे ज़्यादा स्ट्राइक करिए। कंपेयर द एम्पलीट्यूड ऑफ द वाइब्रेशन ऑफ द टम्बलर इन 2 केसेस, और दोनों केसेस में कंपेयर करने के लिए बोल रहा है। इन विच केसेस द एम्पलीट्यूड इज़ लार्जर, तो किस में ज़्यादा होगा। तो मैं आपको हर चीज़ बता चुकी हूँ कि एम्पलीट्यूड क्या हो गया, फ्रीक्वेंसी क्या हो गया, ऑसिलेशन क्या हो गया, ये सारी चीज़ें हम विद फिगर समझ चुके हैं। नेक्स्ट इज़ लाउडनेस ऑफ द साउंड इज़ प्रोपोर्शनल टू द स्क्वायर ऑफ द एम्पलीट्यूड। अब जो ये लाउडनेस है, ये साउंड किसके प्रोपोर्शनल है, स्क्वायर ऑफ द एम्पलीट्यूड के प्रोपोर्शनल है ऑफ द वाइब्रेटिंग प्रोड्यूसिंग द साउंड। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है कि लाउडनेस हमेशा किसके प्रोपोर्शनल है, स्क्वायर ऑफ द एम्पलीट्यूड ऑफ द वाइब्रेशन प्रोड्यूसिंग द साउंड। फॉर एग्जाम्पल, इफ़ द एम्पलीट्यूड बिकम्स ट्वाइस, अगर एम्पलीट्यूड क्या रहा है, ट्वाइस हो जाएगा, तो लाउडनेस क्या होगा, इंक्रीज बाई फैक्टर ऑफ 4। तो लाउडनेस क्या हो जाएगा, 4 टाइम्स इंक्रीज हो जाएगा, इट मीन्स फैक्टर्स ऑफ 4 इंक्रीज हो रहा है। द लाउडनेस इज एक्सप्रेस्ड इन अ यूनिट कॉल्ड डेसिबल, और लाउडनेस को आप कैसे मेजर कर रहे हो या कैसे एक्सप्रेस कर रहे हो, इन अ डेसिबल, dB। द फॉलोइंग टेबल्स गिव सम आइडिया ऑफ द लाउडनेस ऑफ द साउंड कमिंग फ्रॉम द वेरियस सोर्सेज। अब कैसे कैसे है दे रखा है, जैसे नॉर्मल ब्रीदिंग में कितने हो गए, 10 डेसिबल दे रखा है। सॉफ्ट विस्परिंग में क्या है बच्चों, 30 डेसिबल है। नॉर्मल कन्वर्जेशन में आपका 60 डेसिबल है। बिजी ट्रैफिक में 70 डेसिबल एंड एवरेज फैक्ट्री में 80 डेसिबल। तो देख रहे हो, ये तो आपको एक दे दिया है, चार्ट दे दिया है कि सो डैट आपको पता रहे कि कितना साउंड या कितना लाउडनेस प्रोड्यूस हो रहा है इन सब जगहों में। अबव 80 द नॉइज़ बिकम फिजिकली पेनफुल, और अगर 80 से अगर अबव जाता है तो क्या हो जाएगा, ये काफ़ी ज़्यादा पेनफुल है। द लाउडनेस ऑफ द साउंड डिपेंड ऑन इट्स एम्पलीट्यूड, तो लाउडनेस किसके ऊपर डिपेंड हो गया, एम्पलीट्यूड के ऊपर डिपेंड कर रहा है। व्हेन द एम्पलीट्यूड ऑफ द वाइब्रेशन इज लार्ज द साउंड प्रोड्यूस्ड इज लाउड, क्या हो रहा है, जो एम्पलीट्यूड है वाइब्रेशन का अगर लार्ज है तो साउंड प्रोड्यूस कैसा होगा, लाउड होगा। व्हेन द एम्पलीट्यूड इज स्मॉल, अगर एम्पलीट्यूड क्या हो गया, स्मॉल हो गया, तो साउंड प्रोड्यूस क्या होगा, फिजिबल या लो होगा। कंपेयर द साउंड ऑफ द बेबी विद दैट ऑफ एडल्ट, बोल रहा है साउंड को कंपेयर करने के लिए किसके बीच में, बेबी और एडल्ट के बीच में। इज देयर एनी डिफरेंस, क्या आपको कोई डिफरेंस नज़र आ रहा है जब आप साउंड को कंपेयर करोगे बेबी और एडल्ट में। इवन इफ़ द साउंड आर इक्वली लाउड, अगर जो साउंड है इक्वली लाउड होगा, दे डिफर इन सम वे, कुछ ना कुछ वे में वो डिफर रहेगा। अब वो क्या डिफर है ज़रा देखते हैं। आई वंडर
वाई माई वॉइस इज़ डिफरेंट फ्रॉम डैट ऑफ माई टीचर। तो बूझो कह रहा है कि मेरी आवाज़ मेरे टीचर से डिफरेंट क्यों है। तो कह रहा है द फ्रीक्वेंसी डिटरमाइन द श्रिलनेस और अ पिच ऑफ अ साउंड। जो फ्रीक्वेंसी है ये डिफाइन क्या कर रही है, श्रिलनेस या फिर पिच ऑफ द साउंड को डिफाइन कर रही है या डिटरमाइन कर रही है। इफ़ द फ्रीक्वेंसी ऑफ द वाइब्रेशन इज़ हायर वी से डैट अ साउंड इज श्रिल। अगर जो फ्रीक्वेंसी है वाइब्रेशन की अगर वो ज़्यादा है तो हम क्या कहेंगे, साउंड कैसा है, श्रिल है। ये चीज़ ध्यान रखते चलना है, फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है, मैं बार बार रिपीट कर रही हूँ, अगर फ्रीक्वेंसी और वाइब्रेशन अगर ज़्यादा है तो हम क्या कहेंगे, साउंड कैसा है, श्रिल है। एंड हैज़ अ हायर पिच, और उसकी पिच कैसी है, हायर है। लेकिन कह रहा है इफ़ द फ्रीक्वेंसी ऑफ द वाइब्रेशन इज़ लोअर, अगर फ्रीक्वेंसी लोअर है वी से डैट द साउंड हैज़ अ लोअर पिच। तो साउंड के पास क्या हो गया, लोअर पिच हो गया। आपको समझाने के लिए एग्जाम्पल दे रखा है। फॉर एग्जाम्पल अ ड्रम वाइब्रेट विथ अ लो फ्रीक्वेंसी। अगर ड्रम को वाइब्रेट कर रहे हो लो फ्रीक्वेंसी से, देयरफॉर इट प्रोड्यूसेस, ये क्या प्रोड्यूस करेगा, अ लो पिच साउंड। ये लो पिच साउंड को प्रोड्यूस करेगा। ऑन द अदर हैंड विसल हैज़ अ हाई फ्रीक्वेंसी। विसल के पास क्या होता है, काफ़ी ज़्यादा हाई फ्रीक्वेंसी है। एंड देयरफॉर प्रोड्यूसेस अ साउंड ऑफ हायर पिच। तो इसलिए वो कैसा प्रोड्यूस करेगा, साउंड ऑफ हायर पिच। जैसे फिगर दिखा रखा है 13.18 में, फिगर दिखा देती हूँ। ये देखिए, आप जो ड्रम को बीट कर रहे हो, ठीक है, ये कैसा दिख रहा है, और ये देखिए दोनों में क्या हो गया, वेव्स डिफरेंट डिफरेंट दिख रहे हैं आपको, मीन्स पिच भी हमारा क्या हो गया, इसमें डिफरेंट है। दोबारा से आ गए हम उसी स्लाइड पे। A bird makes a high pitch sound where a lion makes a low pitch roar. Birds क्या कर रही है, हाई पिच साउंड को प्रोड्यूस कर रही है, और लॉयन क्या करता है, लो पिच साउंड को रोर करता है। However, the roar of the lion is very loud while the sound of the bird is quite feeble. तो क्या कह रहा है, जो रोर कर रहा है लॉयन ये क्या है, वेरी लाउड है, और जो साउंड ऑफ बर्ड है ये क्या है, क्वाइट एंड फीबल है। एवरी डे यू हियर द वॉइस ऑफ द चिल्ड्रन एंड एडल्ट। हम ईच एंड एवरी डे, हर समय हम सुनते हैं ना डिफरेंट डिफरेंट लोगों के वॉइस को हम सुन रहे हैं। डू यू फाइंड एनी डिफरेंस इन द वॉइस। क्या वॉइस में कोई डिफरेंसेस आते हैं, हाँ बिल्कुल आते हैं। कह रहा है कैन यू से द फ्रीक्वेंसी ऑफ द वॉइस ऑफ द चाइल्ड इज़ हायर दैन दैट ऑफ द एडल्ट। तो कह रहा है क्या आप बता सकते हो, कह सकते हैं ना हम, जो फ्रीक्वेंसी है वॉइस किसकी, चाइल्ड की, वो हायर है दैन ऑफ एडल्ट। तो येस। नेक्स्ट इज़ यूजुअली द वॉइस ऑफ द वुमेन हैज़ अ हायर फ्रीक्वेंसी। तो वुमेन में जो फ्रीक्वेंसी है वॉइस की वो ज़्यादा है दैन डैट ऑफ मैन। सो बच्चों ये भी क्लियर हो गया, हमें समझ में आ गया है फ्रीक्वेंसी क्या है, एम्पलीट्यूड क्या है, ऑसिलेशन क्या है, ठीक है, और किसमें किसकी ज़्यादा हाई पिच है, कब जो फ्रीक्वेंसी है वो कम है, कब एम्पलीट्यूड ज़्यादा है। तो ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में देख चुके हैं। हम नेक्स्ट वीडियो में बच्चों पढ़ेंगे दैट इज़ ऑडिबल एंड इनऑडिबल साउंड के